Can you see the screen? Hello? No, sir. आप लोगों स्किन स्कैड है, दिख रहा है? यस सर, नाउ इट इज विजिबल। ओके, मुझे लगता है शायद कुछ टेक्निकल प्रॉब्लम हो रहा था। आई होप नाउ इट्स ओके ना? यस सर। एम आई ऑडिबल आल्सो? यस सर। तो प्लीज हैव लुक दैट इन लास्ट क्लास वी हैव ऑलरेडी सॉल्व दिस प्रॉब्लम है। Is equal to b square into variance of x. Getting where a and b are constant. ठीक है, समझ रहे हैं ना? तो please have a look that a has no impact but b are getting square. ठीक है ना? Next, variance of x plus minus y is equal to variance of x plus variance of y plus minus covariance of x y. So plus minus that is given here is directly coming here. है ना? ठीक है? So what is covariance of x y? Covariance of x y is expectation of x minus expectation of x into y minus expectation of y. And standard deviation of x is, are you, can you hear me na? Hello? Yes sir. Yes sir. बीच बीच में बोला करो क्योंकि ये ऑनलाइन है ना, तो जैसे हम पिछले में भी अभी कुछ मिनट पहले हम अपना वहाँ से दिखा रहा था स्क्रीन शेयर था, पर आप लोगों को वहाँ से नहीं दिखा रहा था क्योंकि ऑनलाइन का प्रॉब्लम हो सकता है नेटवर्क का, है ना? सो यू गॉट रिस्पॉन्स सो देट आई कैन गेट दैट यू आर गेटिंग. So standard deviation of x is square root of variance. So obviously it should be might be noted that since variance mean are the function of probability, so it can variance can never be negative. Variance can never be negative. That's why standard deviation is a positive quantity. Why I am telling you standard deviation of x is a positive quantity? Because variance of x is always positive, and you know that square root of anything give you plus minus, means it may be plus, may be minus, but still we are claiming that standard deviation of x is a positive quantity. ठीक है ना?
Standard deviation of x, how much are positive? Based on that, we want to solve the next problem. आप लोग भी मेरा साथ साथ सॉल्व करना। प्रॉब्लम दिख रहा है जो नेक्स्ट प्रॉब्लम दिया गया है? यस सर। प्रोबेबिलिटी डेंसिटी फंक्शन ऑफ ए रैंडम वेरिएबल एक्स कैपिटल एक्स इज डिफाइंड एज इफ एक्स इज इक्वल टू एक्स जीरो लेस देन इक्वल टू एक्स लेस देन वन जीरो अदरवाइज सो व्हाट वी रिक्वायर टू फाइंड We require to find its mean, variance, standard deviation, and also find the variance of 3 minus 5x. So this is the problem. We're solving this one. The solution. So probability, first of all, probability density function. I've told you that if in first line you require to specify the variable. But here, random variable does not denote anything. So there is no need to specify a random variable because it is not defined for anything. ठीक है? Probability density function समझ में आ रहा है या नहीं आ रहा? Probability density function of a random variable capital X is defined as If x is equal to 0 less than equal to x less than equal to 1 or 0 otherwise we need to find mean and variance. So what is the formula for mean? Tell me the formula for mean from density function. How to derive mean from density function? Tell me. हेलो सर माइनस इनफिनिटी टू इनफिनिटी इंटीग्रेशन एक्स एफ एक्स डी एक्स एक्स इनटू एफ एक्स इज व्हाट देयर टेल मी प्रोबेबिलिटी सर टू एक्स डेंसिटी फंक्शन इट बिकम जीरो टू वन एक्स इंटू टू एक्स डी एक्स मीन टू का अगर हम कॉमन ले लेंगे समझ रहे हो? हेलो यस सर नाउ In order to find variance of x, we also need to find expectation of x squared. So what would be the formula for expectation of x squared? Tell me. Jaldi bolo. Minus infinity to plus infinity x squared into fx into dx. So wait kar raha hai kya? माइनस इनफिनिटी टू इनफिनिटी माइनस इनफिनिटी टू इनफिनिटी एक्स स्क्वायर इनटू एफ एक्स इनटू डी एक्स दिस सेकंडली मीन द इफेक्टिव रेंज इज 0 टू 1 है ना एक्स स्क्वायर इनटू 2 एक्स मींस 2 एक्स क्यूब समझ रहे हो ना इसका आंसर कितना आएगा बोलो एक्सपेक्टेशन एक्स स्क्वायर का टेल मी सर 1/4 तो 1/2 तो व्हाट इज द फॉर्मूला फॉर वेरिएंस ऑफ एक्स ठीक है जी आएगा प्रश्न लिखी कर दो
सर 1/18 गुड. So what is the formula for standard deviation of x? It's nothing but square root of variance of x. So means, please have a note down that जब भी हम लोग स्क्वायर रूट लिए तो ये प्लस माइनस सिंबल आना चाहिए था, बट वी ऑलवेज कंसीडर प्लस सिंबल बिकॉज वी हैव ऑलरेडी डिफाइंड दैट एनर्जी इज अ पॉजिटिव क्वांटिटी. ठीक है ना, वेरियंस खुद पॉजिटिव है तो हम उसको पॉजिटिव क्वांटिटी बोलते हैं, स्क्वायर डेविएशन कभी नेगेटिव नहीं. नेक्स्ट क्वेश्चन इज दैट वेरियंस ऑफ 3 - 5x. ठीक है, तो हाउ वी कैन गेट द वैल्यू variance of 3 - 5x. So it would be but before that we are just remembering one formula that we have studied just now, that variance of a plus bx is equal to b square into variance of x. Samajh rahe ho madam? Hello, hello. Yes sir. So formula is that variance of a plus bx is equal to b square into variance of x. So if we consider this one as a and this one as b, then we should have minus 5 whole square into variance of x means 25 into 1/18 means 25/18. Have you understood it or not? Yes, sir. So, तो ये क्वेश्चन तो हो गया है, मुझे थोड़ा दूसरे क्वेश्चन में थोड़ा इंटरेस्ट है. हम आपको क्या बोले थे पता है, शुरू से मैथमेटिक्स को ज्यादा ज्यादा से ज्यादा प्रॉब्लम सॉल्व करना मैथमेटिक्स का अच्छा मैटर नहीं है, वो सिंपली डंकी जॉब है. आप जितना भी प्रॉब्लम को उसका एनालिसिस किया करो, हाउ मच यू गो फॉर एनालिसिस दैट मच यू गेट. मतलब आप इतना प्रॉब्लम ग्रीप कर. सो जस्ट आई वॉन्ट टू सिंपली आस्क यू वन क्वेश्चन. If I just simply change this density function fx is equal to 3x, 0 less than equal to x less than equal to 1, 0 otherwise, 0 otherwise, can I still find its mean variance as I have already done for the function fx equal to 2x? अगर हम अगर fx equal to 2x को हम अगर fx equal to 3x में चेंज कर देते, क्या हम इसका मीन वेरियंस निकाल सकते हैं जैसे हम ऑलरेडी निकाले? हेलो, कोशिश करो, मैक्सिमम गलत बोलो, कोशिश करो. हेलो, आई नीड आंसर, कैन यू हियर मी ना? यस सर, यस सर. मुझे इसका आंसर चाहिए सर. मीन वन आएगा मेरा, ये मेरा क्वेश्चन. अब हम आपको पूछे ही नहीं मीन वेरियंस कितना आएगा, हमको क्या पूछे एफ एक्स इक्वल टू टू एक्स. ये फंक्शन डेंसिटी फंक्शन की तरफ से डिफाइंड था, उसके बाद हम लोग मीन वेरियंस निकाले थे. एफ एक्स इक्वल टू, अगर डेंसिटी फंक्शन की जगह में एफ एक्स इक्वल टू टू एक्स की जगह 3x लिख दिया जाता है तो क्या हम स्टिल इनका मीन वेरियंस निकाल सकते हैं? हाँ यार, यस सर, ऑल ऑफ यू आर एग्रीड फॉर यस. एनीवन स्टिल हैव सम क्वेश्चन? सर, फॉर मीन द वेरिएबल एक्स वुड बी सेंटर्ड फंक्शन सर. हाँ बोलो, हम समझ नहीं पाए क्या ना आपका, बोलो निशा. सर फॉर मीन वैल्यू ऑफ एक्स वुड बी सेंटर्ड वैल्यू, बट 3x वुड नॉट बी सेंटर्ड सर. ठीक है, मीन पॉइंट सेंटर होगा, 3x नहीं सेंटर्ड है. क्या क्या, 3 का सेंटर हाफ होता है, 5/2 होता है, सॉरी 3/2 होता है. यस सर, ये सब नहीं जम रहा है. अन्य साथ है आज भी एब्सेंट है, अदर्स रेगुलर बेसिस पे एक्शन स्टार्ट कर दिया है. सर एब्सेंट? यस सर. प्रॉब्लम होगा? नहीं, ठीक है, हमें हिंट देते हैं, एक अच्छा तोहफा देते हैं आपको. इसका आंसर आप सही सही बोल पाओगे?
फुल मार्क्स मिल जाएगा चारों सीए में, बताओ बोल पाओगे? कोशिश करो, कोशिश करो। मैथ में ही प्रॉब्लम ये है, तो बाकी सब तो फॉर्मूला में बैठा के काम कर देगा। मैथ को समझने का कोशिश करो, ये इसने तो कोशिश किया, अलग हुआ नहीं निशा ने, तो आप लोग कोशिश भी तो नहीं कर रही हो कि वरना सब हो या छोड़ दिए हो आप? बोलो बोलो यस और नो? नहीं मतलब, अरे आपको करने हम नहीं बोले थे, हम बोले थे आप क्या निकाल रही हो, मीन वैल्यू निकाल रही हो क्या? यस सर। हाँ तो हम आपको क्या बोले अर्ण सर, हम आपको बोले fx इक्वल टू x फंक्शन डिफाइंड है, fx के जगह सिंपल अगर मगर 3x कर देते तो क्या हम स्टिल मीन वैल्यूज निकाल सकते थे? हाँ या ना, मुझे सिंपल इतना जानना था, बताओ आप तो कर रही हो। और कोई सर? नो सर। और नो शुभम बोलो। सर क्योंकि वेरिएंस जो है वो नेगेटिव आएगा सर। वेरिएंस कभी भी नेगेटिव नहीं आएगा, निश्चिंत रहो। वेरिएबिलिटी कभी नेगेटिव नहीं होता है। बोलो नेक्स्ट। हेमंती कुछ बोल रही थी सर, वेरिएंस नेगेटिव हो रहा है यार, आप बार बार लाइन को गलत पकड़ रही हो। हेमंती एक बात बताओ, आपका घर कहाँ है? सर आसनसोल में। आसनसोल? कौन बोल रहा था? शुभम। शुभम आपका घर कहाँ है? सर बराकर। बराकर। तो शुभम आपको सवाल पूछा गया, मेरे बात ध्यान से सुनो, सवाल पूछा गया आसनसोल से बराकर अभी आप पहुंच सकते हो? आपने आंसर दिए सर बराकर में अभी मतलब क्या है, कुछ दंगा हो गया या समथिंग कुछ हो गया, समथिंग ऐसा कुछ मैटर है बराकर में, बट उससे जैसे चलते पहले तब ये देख कर रहे हो ना आसनसोल से बराकर तक अभी बस अवेलेबल या कम्युनिकेशन अवेलेबल है या नहीं? दंगा बराकर में तब बाद में देखोगे ना, पहले तब देखोगे मतलब स्टार्टिंग से देखोगे ना पहले, है ना? हेलो। यस सर। हाँ तो मेरा ये कहना है आप लोग के बेसिक जगह में गलती कर दी, मेरा बात ध्यान से। शुभम आप देख रहे हो, और ये एक कर रहा था क्या नाम है अन्य साहब का, हो गया क्या वेरिएंस मीन आ गया सारा? हेलो। नो सर। आ गया मीन वेरिएंस सारा? नो सर। मेरा आ गया। इसलिए आ गया, क्या आया मीन? हाँ क्या कौन है गन कौन कितना आया मीन अनमोल? वन। सो वन आएगा। और वेरिएंस कितना आया अनमोल? सर बैठ हैं आवाज़ में कुछ नहीं रहा है, सुन नहीं पा रहा है। मेरा आवाज सुन पा रहे हो ना आप लोग? किसका आवाज नहीं आ रहा है तो तुरंत चैट में लिख देना, चैट में लिखा भी है। यस सर। 7/16 देखो मेरा बात ध्यान से सुनो, यहाँ पे आप लोग एक बेसिक जगह में गलती कर रहे हो। यहाँ पे मीन लगाने के लिए ये fx कौन सा फंक्शन था टेल मी, जल्दी बताओ। डेंसिटी फंक्शन। डेंसिटी फंक्शन ठीक है ना, एक्सपेक्टेशन x स्क्वायर में भी डेंसिटी फंक्शन था fx। तो फर्स्ट ऑफ ऑल ये डेंसिटी फंक्शन होना चाहिए तभी हम मीन वेरिएंस निकाल पाएंगे। तो डेंसिटी फंक्शन का डेफिनेशन क्या था, माइनस इनफिनिटी टू इनफिनिटी एफ एक्स डी एक्स
वन आना चाहिए। इफेक्टिव रेंज है 0 to 1, सो इनका इंटीग्रेट 1 आना चाहिए, है ना? क्या इंटीग्रेट इसका 1 आ रहा है, आ रहा है या नहीं आ रहा है? टेल मी, आ रहा है या नहीं आ रहा है? आई कांट हियर। नो सर। नो सर। तो अगर ये इंटीग्रेट वैल्यू 1 आ ही नहीं रहा है तो ये डेंसिटी फंक्शन है ही नहीं। अगर डेंसिटी फंक्शन ही नहीं है तो कहां मीन कहां वेरिएंस, गेटिंग ना? अगर वो प्रॉपर्टी बना ही नहीं तो उसका मीन वेरिएंस आप निकालोगे कैसे? क्योंकि एक्सपेक्टेशन में इसका फॉर्मूला में तो डेंसिटी फंक्शन चाहिए, दूसरा फंक्शन नहीं, कोई किसी भी फंक्शन लिख देने से नहीं चलेगा, मुझे डेंसिटी फंक्शन चाहिए यहाँ पे। इट्स ओके, समझे आप लोग का कहाँ गलती था, किस जगह में आप लोग पकड़ नहीं पा रहे थे क्वेश्चन को, समझे आप? यस यस सर। तो मैथमेटिक्स में एनालिसिस करते हुए पढ़ना है। देखो हमने एक छोटा क्वेश्चन किए थे और उसको इतना ज्यादा से एनालिसिस किया था कि मैटर आपके सामने पूरा क्लियर हो गया कौन सा फंक्शन वहां पर बैठेगा, गेटिंग ना? इस वजह से मैथमेटिक्स करोगे तो यू शुड एंजॉय इट, अदरवाइज मैथमेटिक्स एक बोरिंग सब्जेक्ट हो जाएगा, इसलिए मैथमेटिक्स हम लोग लिख लिख के करते हैं। आप लोग कभी सुने हो मैथमेटिक्स को रीड किया जाता है किसी जगह में? मैथमेटिक्स रीडिंग सुने हो? स्टोरी रीडिंग सुने हो? स्टोरी टेलिंग रीडिंग? मैथमेटिक्स टेलिंग नहीं सुने हो? क्या सुने हो? मैथमेटिकल प्रॉब्लम सॉल्विंग सुने हो? वर्किंग आउट मैथमेटिक्स प्रॉब्लम मतलब सॉल्व करना है, ठीक है? चलिए को टू सॉल्व विद मी, सी टू सुनो मत, ऑनलाइन क्लास है तो हम वेरीफाई नहीं कर पा रहे, डोंट टेक द एडवांटेज, नहीं तो आपका डिसएडवांटेज हो जाएगा एग्जाम में। सो बोलो इस क्वेश्चन को हम लोग कैसे सॉल्व करें, प्लीज टेल मी हाउ वी कैन सॉल्व दिस क्वेश्चन व्हिच इज इन फ्रंट ऑफ यू ऑन द स्क्रीन, टेल मी। एनी वन ऑफ यू बोलो, कोशिश करो कैसे प्रॉब्लम को सॉल्व करेंगे। सर पहले उसको प्रोबेबिलिटी डेंसिटी फंक्शन में कन्वर्ट करेंगे। वेरी गुड, यही हम आपको बार बार ऑब्जर्व, आपका ऑब्जर्वेशन ना, आपका फर्स्ट ऑफ ऑल हम आपका ऑब्जर्वेशन क्लियर करना चाहते हैं। ये सिंपल जो यहाँ पे एक्सपेक्टेशन ऑफ एक्स है, यहाँ पे इंटीग्रेशन एक से फिर जो बैठता है, यहाँ पे डेंसिटी फंक्शन बैठता है, नॉट की डिस्ट्रीब्यूशन फंक्शन। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम लोगों को डेंसिटी में कन्वर्ट करना होगा, तो ही हम कुछ कर पाएंगे। फर्स्ट ऑफ ऑल रिक्वायर्ड टू कन्वर्ट प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन फंक्शन टू बोलो प्रोबेबिलिटी डेंसिटी फंक्शन। गुड, डेंसिटी फंक्शन। नाउ प्लीज टेल मी हाउ वी कैन कन्वर्ट इट। डिफरेंशिएशन। It's given by zero, x less than equal to 1, x minus 1. ठीक है ना? ठीक है जी। हेलो हेलो। यस सर। तो मीन कितना आएगा? एक्सपेक्टेशन ऑफ एक्स है ना, मीन x into fx dx minus infinity to positive infinity, so it becomes
x into x minus 1 whole cube by 4, 1 to 3 dx. Similarly, we should have expectation of x square as minus infinity to plus infinity x square fx dx. It would become 1 to 3 x square x minus 1 whole cube by 4 dx. तो आप इनको तो कर ही सकते हो, निकाल सकते हो, है ना? Yes, sir. Is variance of x. So what is the formula for variance of x? Expectation of x square minus expectation of x become whole square. So I hope you can easily derive it. This simple mathematical calculation, nothing else. Simple integration of there. So should I wait or I should go to next matter? देखो मुझे अगस्त का सिलेबस खत्म करना है. अगस्त का पहले, अगस्त तक नहीं, अगस्त का पहले. अगस्ट एज पर द शेड्यूल, अगर शेड्यूल बाद में चेंज होगा तो दैट्स अनदर केस, बट जो शेड्यूल अभी फिलहाल बताया गया था वो शेड्यूल पे ही है. सो यू कर टू हरी अप. तो ये आप कर लोगे घर में? यस सर. सो मूविंग फॉरवर्ड. यस सर. मूविंग फॉरवर्ड, ठीक है ना? Going to the next matter, which is binomial distribution. Right. Move to next chapter. इस वीक का लास्ट में, मतलब आज ही हमको शायद या कल को हम लोग नेक्स्ट असाइनमेंट दे देंगे, ठीक है, जो कि ट्यूजडे तक सबमिट कर देंगे. गेटिंग? रैंडम वेरिएबल हम लोग पहले, फर्स्ट ऑफ ऑल हम लोग प्रॉबिलिटी का असाइनमेंट किए थे, इसके बाद हम लोग रैंडम वेरिएबल का असाइनमेंट करेंगे. नाउ आई एम मूविंग बैक टू नेक्स्ट मैटर व्हिच इज बाइनोमियल डिस्ट्रीब्यूशन. समझ रहे हो? तो फर्स्ट ऑफ ऑल बाइनोमियल डिस्ट्रीब्यूशन इज अ डिस्क्रीट प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन. समझ पा रहे हो या नहीं समझ पा रहे हो? It is a discrete probability distribution. Getting? So binomial distribution is a discrete probability distribution whose probability mass function is given by probability of capital X equal to small h, that is ncx p to the power x q to the power n minus x. X is going to 0 to n and 0 otherwise, where n equal to the number of trial, n denoting number of trial, p denoting probability of success, q denoting probability of failure. So this is the probability, main probability mass function, where x is going to 0 to n and 0 otherwise. ठीक है? समझ पा रहे हो मैटर? है ना? यह है probability mass function और binomial distribution. ठीक है जी? हेलो? यस सर. यस सर. यस सर. ओके. Now we are discussing about its properties. There another matter is there that p plus q, p is probability of success, q is probability of failure, n equal to number of trial, and one given assumption is that p plus q equal to 1, that is success plus failure equal to 1. Okay. So why it is called binomial distribution? Because जब भी आप लोग देखना एक binomial में, एक अगर binomial expansion आप अगर किए हो तो क्या होता है पता है? एनसीआर आर इक्वल टू 0 टू एन होता है ना, पी टू दी पावर आर क्यू टू दी पावर एन माइनस होता है. सर पी नहीं, ए है, ये पी है, ठीक है? समझ रहे हो मैटर? यस सर. तो दिस इज द मेन मैटर ऑफ बाइनोमियल एक्सपेंशन.
So this is quite related to that. That's why we are using, claiming that this one is a binomial distribution problem. Now we are, right now we want to discuss about its properties. What are the properties for binomial distributions? Properties of binomial distribution. So number of trial ends would be fixed and finite. मतलब हम बहुत ज़्यादा ट्रायल नहीं कर सकते, मतलब फिक्स्ड इनफाइनाइट बहुत लंबा ट्रायल नहीं, ठीक है ना, फिक्स्ड होना चाहिए, कितना ट्रायल करना है वो फिक्स होना चाहिए एंड फाइनाइट होना चाहिए. इस ट्रायल कॉन्सिस्ट ऑफ सक्सेस एंड फेल्यूर ऑनली, देर इज नो थर्ड केस इन बिटवीन. सो व्हाट डू मीन बाय थर्ड केस? जैसे हम आपको पूछ रहे ये आप बोल पाओगे ये इनका मीन वेरियंस आएगा या नहीं? कोई कोई स्टूडेंट हाँ बोल रहा था, कोई कोई स्टूडेंट ना बोल रहा था, कोई कोई स्टूडेंट बोल रहा था. ठीक है, देखते हैं सर, देखते हैं. अब जो देखते हैं जो मैटर है, ये ना तो हाँ है ना तो ना है, मतलब देर इज इन बिटवीन केस. सो देर इज नो थर्ड केस फॉर बायनोमियल डिस्ट्रीब्यूशन. सो ओनली टू केस, देर इज आदर येस और नो, मीन्स आदर सक्सेस और फेलियर. देर इज नो इन बिटवीन, मतलब कोई मतलब थर्ड केस नहीं है. समझ रहे हो मैटर? हेलो. आपको दो ही मतलब मैटर रहेगा, या तो सक्सेस या तो फेलियर. मतलब हम देखते हैं, कोशिश करते हैं, अभी सोचे नहीं, ये सब मैटर नहीं है. या यस या नो, नो थर्ड केस. जैसे हम आपको अभी सवाल पूछे थे, मीन वेरियंस आएगा ही नहीं, तो कोई कोई स्टूडेंट बोला था सर आएगा, कोई कोई स्टूडेंट बोला था नहीं आएगा. नहीं आएगा किस लिए बोला था? क्योंकि उनका वेरियंस नेगेटिव आ रहा था, एक्चुअल मैटर में पहुंच नहीं पाया था. आया था किस लिए बोला था? क्योंकि उनका मीन वेरियंस आ गया था. और नहीं सर, तो जब जब भी हमने पूछे तो हम देखते हैं सर, कोशिश करते हैं. ये थर्ड केस नहीं आना चाहिए, ठीक है ना सर? हेलो. सो नेक्स्ट, सक्सेस एंड फेलियर. Can you hear me or not? Anmol? Nisha? Yes, sir. Sakshi? Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. So, probability of success and failure remain invariant throughout the trial. मतलब मेरा बात ध्यान से सुनो. मान लो अगर क्वेश्चन नंबर वन में एमसीक्यू में तीन ऑप्शन है, ए बी सी, तीनों में से एक सही होगा, तो सक्सेस को हम लोग प्रॉबिलिटी पी से देकर डिनोट करते हैं, तो सक्सेस का प्रॉबिलिटी होगा वन थर्ड. फेल्यूर मतलब पी प्लस क्यू वन होता है, तो फेल्यूर का प्रॉब्लम होगा टू थर्ड. सिमिलरली क्वेश्चन नंबर टू में है ए बी सी, इन प्रॉब्लम है मतलब तीनों ऑप्शन है एमसीक्यू में, यहाँ पे भी सक्सेस रेट वन थर्ड एंड फेल्यूर रेट इज टेल मी टू थर्ड. वाइल इन थर्ड क्वेश्चन इन द सिमिलर वे देर आर थ्री एमसीक्यू, सो सक्सेस रेट इज वन थर्ड एंड फेल्यूर रेट इज टू थर्ड. But in fourth question, there are three MCQ, four MCQ are there. So success rate means चारों में से कोई एक सही होगा और failure rate is 3-4. तो क्या ये problem binomial से solve होगा? ये problem binomial से solve नहीं होगा. ये हर trial में आपका यहाँ पे ये कह रहा है probability of success and failure remain invariant throughout the trial. हर trial में probability of success and failure same आना चाहिए, जो कि यहाँ पे नहीं आ रहा है. So ये binomial से solve नहीं होगा. तो इफ आई वॉन्ट रिमूव द लास्ट केस, तब ये बायनोमियल से सॉल्व हो जाएगा. समझे मैटर? हेलो. यस सर. गेस नो प्रॉब्लम आई होप. समझ गए मैटर किस टाइप का प्रॉब्लम बायनोमियल से सॉल्व होता है, किस टाइप का प्रॉब्लम बायनोमियल से सॉल्व नहीं होता है? समझ में आया मैटर? हेलो. यस सर. चलो ठीक है. नेक्स्ट, ट्रायल्स आर इंडिपेंडेंट एंड आइडेंटिकल एंड नेचर. पहले हम आपको एमसीक्यू में बात कर रहे थे, तो फर्स्ट क्वेश्चन ऑफ एमसीक्यू इज टोटली इंडिपेंडेंट ऑफ द सेकंड क्वेश्चन ऑफ एमसीक्यू, एंड सेकंड क्वेश्चन इज इंडिपेंडेंट ऑफ थर्ड, मींस देयर इज नो कंडीशनल प्रोबेबिलिटी इन विद इन देम, दे आर ऑल इंडिपेंडेंट, है ना? मींस आर गेटिंग ना? आई वांट टू गो फॉर नेक्स्ट प्रॉब्लम. समझ रहे हो मैटर को ठीक से? सही में बोलना. यस सर. यस सर.
So next problem I am So four coins are tossed simultaneously. What is the problem of getting two head at least two head at most one head? So first of all, question के लिए मुझे random variable को specify करना होगा in advance. So first of all, we require to specify the random variable. Okay. So let capital X be the random variable. Denoting. Bolo. Number of. Bolo. Random variable kya hai? Jiska probability number of number of number of head. जिनका प्रॉबर्टी निकालना है दैट इज रैंडम वेरिएबल डिनोटिंग नंबर ऑफ हेड. ठीक है, सो इट फॉलोज बाइनोमियल डिस्ट्रीब्यूशन. कैसे पता चला? टेल मी, फॉलोज ये बाइनोमियल डिस्ट्रीब्यूशन फॉलो करेगा, ये कैसे पता चला? नंबर ऑफ ट्रायल इज फिक्स एंड कौन बोल रहा था? बोलो, सही बोल रहे थे, बोलो. अरे बोलो, कौन बोल रहा था? अरे हु इज टेलिंग? यू आर टेलिंग करेक्ट. आई वांट टू लिसन. कोशिश तो करो, यही तो प्रॉब्लम है. जब भी हम पूछते थे आप लोग म्यूट हो जाते. कौन बोल रहे थे? हेलो, श्रुति खान बोलो. आपका नाम नाम नहीं है क्या? जब हम पूछ रहे थे तब आप नाम नहीं बता रहे थे. तो वो सुनाई नहीं दे रहा. सुनाई नहीं दे रहा था. ठीक है श्रुति, हेलो, कैन यू हियर मी क्लियरली? यस सर. देखो श्रुति, बात दरअसल ऐसा है, एग्जाम्पल एग्जाम में सिंपल ये क्वेश्चन रहेगा. गेटिंग? व्हाट यू रिक्वायर टू identify that this question belongs to binomial. कोई आपको ये बोलेगा नहीं ये binomial का है लगा के कर दो, कोई नहीं बोलेगा. You require to identify by yourself, है ना? ये binomial का problem है, binomial सही होगा. तो कैसे identify करोगे? तो जब binomial का problem होगा मतलब binomial का property को satisfy करोगे. So what are the property? Binomial. Number of trial, हम question and properties को साथ में साथ रख के पढ़ते हैं. नंबर ऑफ ट्रायल इज फिक्स एंड फाइनाइट. यहाँ पे नंबर ऑफ ट्रायल कितना है? फोर. सो फर्स्ट प्रॉपर्टी सेटिस्फाइड. ठीक है, चार कॉइन लेके टॉस किया. समझ में आया सुधी? हेलो,